बड़ी खबर जो मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा से आ रही है, जहां एक और बच्चे की इलाज के दौरान मौत हो गई। पिछले 1 महीने से बच्चे का इलाज नागपुर के निजी अस्पताल में चल रहा था। इसके साथ ही जिले में कफ सिरप से अब तक 17 बच्चों की मौत हो चुकी हो गई। पिछले 1 महीने से बच्चे का इलाज नागपुर के निजी अस्पताल में चल रहा था। इसके साथ ही जिले में कफ सिरप से अब तक 17 बच्चों की मौत हो चुकी है।